दोस्तों ये देख सकते हैं सैमसंग का विंड फ्री एसी है जिसमें साउंड आने का कंप्लेन है एसी से, और ये आपका कूलिंग भी कम कर रहा है। तो चलिए आपको दिखाते हैं किस कारण से ये इसमें साउंड आ रहा है एसी से और ये कूलिंग कम कर रहा है। तो ये देख सकते हैं इसका ऊपर में एयर फिल्टर लगा हुआ है एसी में, जो कि आपका डस्ट से पूरा ब्लॉक है, गंदगी से ब्लॉक है, जिस कारण से इसमें साउंड आने का कंप्लेन है। तो चलिए इसको बाहर निकालते हैं, आपको दिखाते हैं इसको बाहर निकाल के। ये देख सकते हैं हमने एसी का फिल्टर को बाहर निकाल दिया है और देख सकते हैं ये गंदगी से पूरा, ये डस्ट से पूरा भरा हुआ है, इसमें लेयर जम चुका है गंदगी का, डस्ट का, तो जिस कारण से ये दिक्कत आ रही है। तो चलिए इसको वॉश कर लेते हैं, वॉश करके आपको बताते हैं। ये देखिए हमने उसको वॉश करना स्टार्ट कर चुके हैं। अगर इसी काम के लिए अगर मान लीजिए आप सर्विस सेंटर में अगर से टेक्नीशियन को बुलाते हैं कॉल लॉगिन करा के, तो उसमें आपको 649 रुपये आपको पे करना पड़ जाता है। तो अगर खुद से भी 15 दिन में, 20 दिन में, 1 महीना में निकाल के फ़िल्टर को साफ़ कर दीजिएगा तो आपको ये 649 रुपये बच जाएगा और ये दिक्कत भी नहीं आएगा इस साउंड प्रॉब्लम का और ये कूलिंग कम का। तो इस तरह से आप खुद से वॉश कर सकते हैं। देख सकते हैं ये फ़िल्टर आपका नीट एंड क्लीन हो गया है। और देख सकते हैं इसको लगाने के लिए बताते हैं, पीछे साइड में आपको स्लाइड करना है, उसके बाद इसको आगे साइड में पुश कर देना है, तो आसानी से ये फ़िल्टर आपका लग जाएगा। और निकालने के लिए भी बस उसे ही करना है, उसको आगे साइड में उसको उठाना है और उसको अपने तरफ टान लेना है, ये आसानी से निकल भी जाएगा। तो इस तरह से आप ये 15 दिन में, 20 दिन में एसी का फ़िल्टर को खुद से निकाल के वॉश कर सकते हैं, जिससे आपका ये प्रॉब्लम आपको सॉर्ट आउट हो जाएगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि इसी तरह का नॉलेजेबल वीडियो मैं बनाता रहता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।